It's Deepak Presents. اس فلم کے جتنے بھی کردار ہیں ان کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ کسی انسان کی دل آزاری کی جائے، بلکہ اس کا یہی مقصد ہے کہ یہ ہماری فورسز، پولیس، سی ٹی ڈی، اسپیشل سروسز، جتنے بھی ہماری فورسز ہیں ان کے ساتھ کندھا سے کندھا ملا کر کھڑے ہونا ہے اور ان کا ہر مشکل وقت میں ساتھ دینا ہے اور دہشت گردی سے پاکستان کو نجات دلانا ہے۔ تھینک یو۔ राजा भाई आपको सीआईडी वाला दफ्तर में बुला रहा है। असलम जी चलो मेरे साथ, हमें जुबैर खान बुला रहा है। ठीक है चलो चलते चलो। Come in, sir. Yes. अच्छा तो फिर क्या सोचा आपने इस मिशन के बारे में? रेडियो के आ चुके हैं और इस मिशन के लिए भरपूर आपका साथ देंगे इंशाल्लाह।
اسلم خان تم بھی تیار ہو اس مشن کے لیے؟ ہاں سر میں اس مشن کے لیے تیار ہوں. اچھا تو بات یہ ہے کہ یہ جو افرا ہے نا یہ بہت بڑا کرمنل ہے, دہشت گرد ہے, ہم نے اس کے خلاف آپریشن کمپلیٹ کرنا ہے انشاءاللہ. افرا تو اس شہر کا بہت بڑا دہشت گرد ہے, وہ سارے شہر والے سے ڈرتے ہیں, کیا وہ ہمارا ساتھ دیں گے؟ بات یہ ہے کہ ہم نے دو آدمی اپنے سی آئی ڈی والے افرا بھائی کے پیچھے لگا دیے جو ان کی خفیہ رپورٹ ہم لے جاتے رہیں گے, سو ہم انشاءاللہ بہت جلدی یہ مشن کمپلیٹ کر رہے ہیں. سر یس اچھا راجا یہ آفیسر خان ہیں, یہ ہماری ٹیم کا حصہ ہیں, یہ اس مشن میں ہمارا بھرپور ساتھ دیں گے اور ہمیں افرا بھائی کے خلاف خفیہ رپورٹ دیں گے. آلریڈی ہم نے افرا بھائی کے پیچھے دو آدمی لگا دیے ہیں جو اس کی خفیہ رپورٹیں ہمیں دیں گے, تو ہم انشاءاللہ یہ مشن کمپلیٹ کریں گے. سر جو جہاں پر ایک نواں آفیسر ہمارے شہر میں آیا وہ ہمارے تندے کو چوکڑی کر رہے تو آپ اس کا کوئی اٹھائیں قدم, آپ ایسا کام کرو پیسے لے جاؤ. ٹھیک ہے سر. اس کے منہ پر مارو اور اس کو اپنا منہ بند رکھو. اگر اس نے بات نہ مانی تو پھر وہ میں اس سے خود رابطہ کر لوں گا. چلو ٹھیک ہے, میں جاتا ہوں. اگر پھر بھی بات نہ مانے تو اس کو میرا حوالہ دے دیں. ٹھیک ہے, میں بتا افرا بھائی کے کوئی آدمی کو نہیں پکڑے گا. ٹھیک ہے, آپ جائیں اس کے پیسے لے جائیں, اس کے منہ پر ماریں گے. ٹھیک ہے سر. آگے سر اس کو گولی سے اڑا دوں. افرا بھائی کے آدمی نے ہمیں دیکھا, ہم چاروں کو تم جاؤ گے اور تم ان کے اڈے کا پتہ لگاؤ گے, پھر ہم انفارمیشن کرو گے, ہم اس طرح سے ان پر پہنچ سکیں گے. یس سر. ہاں جاؤ ابھی. اس نے افرا بھائی کو للکارا ہے. یس سر. یہ لو اور جو بھی سی آئی ڈی والا آدمی ملے اسے اڑا دو اور میرے پاس اٹھا کر لے کر آؤ. ٹھیک ہے باس. کالیا اب ٹائم آ گیا ہے سب کو اڑانے کا. ٹھیک ہے چلو میرے ساتھ چلو. تم میرے ساتھ رہو. شیر سے لڑنے کے لیے بھی شیر ہی آئے گا.
दूसरा भाई को ललकारा है। अब मैं तुझे बताऊंगी हैं जंग कैसे शुरू करते हैं और कैसे खत्म करते हैं। चलो मेरे साथ। हाँ हाँ बस 5 बजे के अंदर अंदर माल आपके पास पहुंच जाएगा। बस आप मेरे पैसों के इंतजाम करें। बस माल तैयार है, रेडी हो गया है। कालिया माल तैयार हुआ कि नहीं? हाँ कैसा हो रहा है माल तैयार? ओह कालिया 5 बजे के अंदर अंदर माल वहां होना चाहिए हरार में। बिलाल आप इसके साथ जाओ, वहां पर एक आदमी खड़ा होगा और ये सारा माल उसको देना और पैसे ले आना। ठीक है सर। अगर कोई भी गड़बड़ हो तो फौरन मुझे फोन कर देना। ठीक है सर। और सीआईडी वाली पुलिस से होशियार रहना, कालिया इनके पीछे पीछे रहना और कोई भी गड़बड़ ना हो। मेरा आदमी आपके पास पहुंच रहा है, अपना माल ले लेना और पैसे भिजवा देना। आओ मेरे साथ। बिलाल वहां पर एक आदमी खड़ा होगा, रेड शर्ट उसने पहनी होगा, आप ये बैग उसको देना और पैसे ले आना। एक हाथ पैसे देना और एक हाथ बैग देना, वहीं पर आदमी खड़ा होगा। अगर कोई भी गड़बड़ हो तो मुझसे रابطے में रहना, समझ गए आप? आप जाओ, आप मैं यहीं पर आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। अगर कोई भी गड़बड़ हो तो रास्ते में फ़ोन कर देना मुझको, कोई प्रॉब्लम भी हो तो। सर जी हमारे भाई के दो आदमी निकले हैं बैग लेकर, ब्लैक कलर का बैग है उनके पास। ओके जल्दी है जी। ओके हम अभी आ रहे हैं जी। ओके क्या हुआ सर? अभी हमारे आदमी की कॉल आई है, अफरा भाई के कुछ आदमी यहाँ आ रहे हैं माल डिलीवरी करने के लिए, सो हमें अभी जाना होगा। ठीक है सर। ठीक है। अफरा भाई के दो आदमी जा रहे हैं बैग लेकर, जल्दी है। तो मुझे लगता है सीआईडी वाले भागो। बोल माल किधर लेके जा रहा था, जल्दी बोल, बैग चेक करें।
सर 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 हमारा माल भी पकड़ा गया और हमारा एक आदमी भी पकड़ा गया, सीआरए वालों ने पकड़ लिया है। इसने अफरा भाई का आदमी पकड़ा है और बलाल ने अपना मुंह तो नहीं खोला? सर उसने अपना मुंह भी खोल लेना है, हमें चाहिए कि यहाँ से निकल जाएं और अपना अड्डा चेंज कर लें। ना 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 ना, हम यहाँ से नहीं जाएंगे, इन सीआरडी वालों को कुछ करना पड़ेगा। इसने अफरा भाई का पकड़ा है, अब सीआरडी वालों का कुछ करना पड़ेगा। मुझे गालिया जी सर, आप ये जितने भी आदमी हैं सबको तैयार करो और सीआरडी वालों का पीछे लगा। ठीक है सबको, और उनका एक आदमी भी नहीं बचे। ठीक है सर, तुम भी जाओ विक्की, तुम भी जाओ, और वो सर जो नया ऑफिसर आया है उसको उड़ा दो। नया अफरा भाई के साथ अफरा भाई के साथ पंगा लिया है, गलत किया है इसने। चर्चे नहीं होंगे तो चर्चे कैसे होंगे, चल तू मेरे साथ। उधर पता किया सारा? हाँ देखो, ये क्या है? सर इधर आओ, ये पता छोड़ गए इधर। मैंने भेजी है तो इंशाल्लाह जो है ना बहुत जल्दी हम ये ऑपरेशन कामयाब कर लेंगे। जी जी मैं रब्ता करूंगा। हाँ जी जी सीआईडी वालों का आदमी आ रहा है।
जी जी मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, लेकिन यहाँ की सी आई डी बहुत सख्त हो गई है पाकिस्तान की, और मैं कुछ ही दिन में वापस इंडिया आ रहा हूँ, और मेरा आदमी एक सी आई डी वालों ने पकड़ लिया है, बाकी कोई फिक्र नहीं। इसने अफरा भाई को ललकारा है, अब एक एक करके सबको ख़त्म कर दूंगा मैं, कोई भी नहीं बचेगा। ओके ओके फिर ठीक है, मैं रखता हूँ फोन, बाद में करते हैं। ये है सीआईडी वालों का आदमी। वो तो तुम हो सीआईडी वाले यार, हमारा पीछा क्यों? तुमको पता है किससे पंगा लिया? अफरा भाई से। तुम लोगों ने सीआईडी ऑफिसर से पंगा लिया है? तुम लोगों ने अफरा भाई से पंगा लिया? अफरा भाई से पंगा लिया तुम लोगों ने? सीआईडी वाले तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। कालिया इसको ऊपर ले जाओ और बांध दो रस्सी से, इसे मारना भी खूब, ले जाओ इसको ऊपर, मैं आ रहा हूँ कुछ ही देर में वापस, चल ले जाओ इसको। तुम गलत कर रहे हो। और तुम भी इनके पीछे जाओ। होश हो गया साला, बॉस को बताते हैं। जो बच्चों के स्कूल है वो उड़ा दे। हाँ भाई उड़ा, ठीक है। और याद रखना कि खुद आप नहीं पकड़ना चाहिए, ठीक है? ठीक है, बशर्त और तुम भी जाओ। इसमें हम आपसे पंगा लिया है अपने साथ, शहर ही पूरा शहर ही उड़ा दे हमारा भाई। नहीं अभी उसका तो पता नहीं चला। हेलो, आप पहचाना मुझको? हाँ, सीआईडी ऑफिसर ज़ुबैर खान, तुम कौन बात कर रहे हो? तुम्हारी बकवास सुनने के लिए फोन नहीं किया मैंने। तुमको तमीज नहीं है ऑफिसर से कैसे बात करते हैं? अफरा बोल रहा हूँ। कौन अफरा भाई? राजा ये नंबर ट्रेस करो। यस सर, मैं भी माल ट्रेस करता हूँ। तुम लोगों ने मेरा आदमी पकड़ा और मैंने तुम्हारा आदमी पकड़ लिया है, और शाम होने से पहले पहले मेरा आदमी मेरे पास होना चाहिए, नहीं तो मैं तुम्हारा आदमी उड़ा दूंगा। तुम्हारा आदमी तुम्हारे पास भेज दूंगा। हाँ, तुम हमारा आदमी छोड़ देना। तुमने अफरा भाई से पंगा लेके बहुत गलत किया है। हाँ ठीक है, मैं तुम्हारे आदमी को छोड़ दूंगा, और मैं तुम्हारे कुछ और आदमी उठा कर ले आऊंगा और मार दूंगा अगर मेरा आदमी मेरे पास नहीं। चलो कालिया। सर लोकेशन का पता चल गया है, अलियाबाद टाउन के नजदीक ये लोग बैठे हुए हैं हमारे एरिया में। चलो ये सी आई डी वाले आदमी हैं, इन सी आई डी वालों ने हमारा एक आदमी मार दिया, और तुम लोग इसको मार दो।
और मेरे नीचे जाने के बाद इसको उड़ा देना, और जो नहीं सेड़े वाले आदमी है उसको भी उड़ा दो, और मैं नीचे मिट्टी कर रहा हूँ कालिए के साथ एक स्कूल उड़ाने के लिए, और इसको मार के नीचे आ जाना। भाई के आदमी है, इनका कोई पता नहीं, हम नहीं बताएंगे, हम यहाँ से बहुत साफ तक लड़ेंगे। बताओ तुम्हारे बाकी आदमी किधर है? अफरा भाई किधर मिलेगा? अफरा भाई किधर मिलेगा? तुझे कौन सिखाता है ये काम? जल्दी बोल। हमें तरबियत दी जाती है, सिखाती है। तुझे बम बलवास कौन करवाता है? तुम्हारे पीछे कौन है? हमारे पीछे पड़ोसी मुल्क के लोग, उनका मकसद है बम ब्लास्ट करा के पाकिस्तान को बदनाम करना। ये पोस्ट करवाता है तुम्हारा काम? यस। ये कहाँ मिलेगा? वो कहीं भी नहीं मिले सर, खत्म कर दें इसको। तुझे किसने भेजा है? जल्दी बोल। मुझे नहीं पता। जल्दी बोल।
बोल साले। मैं नहीं बताऊंगा। बोल। मैं नहीं बताऊंगा। सरेंडर करो, इसको शूट कर दे। नहीं नहीं। ये बेहोश हो गया साला। बेहोश हो गया साला, उसने कुछ नहीं बताया। अच्छा, इसको मैं होश में लाता हूं। चल बोल, अगर तुमने सच बोल दिया तो हम तुम्हारी जान बख्श देंगे। मुझे नहीं मिशन 5 में से एक का किस्सा खत्म और बाकी रह गए 4, उनको भी तलाश करो, उनको भी ठोकते हैं। ओके सर। राजा, इस बार हमें पूरी प्लानिंग से कदम उठाना पड़ेगा। हाँ बिल्कुल, हमें सोच समझ कदम उठाना पड़ेगा। हम पूरी प्लानिंग के साथ वहाँ जाएंगे। सर, मेरे पास इस बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है। जब मुझे उन्होंने किडनैप किया हुआ था, तब वो प्लान बना रहे थे, मैंने उनकी बातें सुन ली थी। वो कुछ स्कूल उड़ाने के बारे में बात कर रहे थे। अच्छा राजा, इस इलाके में कितने स्कूल हैं? यहाँ टोटल 25 स्कूल हैं, जिनमें से 2 प्राइवेट और 23 जो है ना सरकारी स्कूल हैं। तो हमें चाहिए जो है ना सरकारी, उनकी सिक्योरिटी बिल्कुल ठीक है, जो प्राइवेट है उनकी सिक्योरिटी बिल्कुल नॉर्मल है। हमें वहाँ जाके फुल कार्रवाई करनी चाहिए, और कॉलेज है उसकी भी बिल्कुल नॉर्मल सिक्योरिटी है। हमें फ़ौरन जा कार्रवाई करनी चाहिए, जल्दी, जितना जल्दी हो सके। अच्छा असलम, तुम जाओ स्कूल के पास जो गाँव के पास है, तुम वहाँ जाओ, और तुम दोनों कॉलेज के पास जाओ, और इंस्पेक्टर खान को भी साथ लेते जाना। तुम जाओ, कोई भी मसला बने तो मुझे फॉर्म करना। और फखर, तुम ऐसा करो कि तुम शहर चले जाओ, वहां की इंफॉर्मेशन मुझे दो, और तुम अभी जाओ। ओके। बॉस, 15 मिनट में धमाका होने वाला है, और ऐसा धमाका होगा कि आपके कानों तक आवाज पहुंचे। और अंदर भी हमारे कुछ आदमी है, और कालिया भी। कोई भी बच्चा बोलने की जरूरत ना करे, ठीक है ना? मैं सबको गोली से उड़ा दूंगा जो भी बोला। सब खामोश हो जाओ, किसी ने बोलने की जरूरत नहीं करनी, बस खामोश। हेलो बॉस। यस कालिया। बॉस, हमने सब बच्चों को रियासत में ले लिया है, और कुछ ही देर में इधर धमाका हो जाएगा, हमारा काम फिनिश हो जाएगा, ठीक है? कालिया, मेरी बात सुन, वो आ रहे हैं। ओके बॉस। राजू, जल्दी करो, बॉस ने हमें पैगाम दिया, इधर पुलिस वाले आ रहे हैं, निकल इधर से।
छोड़ो मुझको, अगर मैं मरूंगा और तुम्हें साथ लेकर मरूंगा। अच्छा अगर इतना शौक है मरने का तो चलो मेरे साथ, चलो। सर कुछ लोग अंदर भी हैं। अच्छा कुछ नहीं होने देंगे, हिम्मत नहीं हारनी। I'm not afraid of the dark.
بھائیہ، میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ سر کیا بات ہے؟ کالیہ بات ایسی ہے، سی آئی ڈی والوں نے ہمارے 3-4 آدمی مار دیے، اور آپ ایسا کام کرو کچھ اور آدمی یہاں سے تیار کرو، اگر پیسے بھی دینے پڑے تو پیسے دوں گا، اور سی آئی ڈی والوں کو ایک آدمی نہ چھوڑوں گا۔ میں آج شام فلائٹ پر جا رہا ہوں واپس انڈیا نیو دلی، تو میں جیسے ہی آپ نے مارنے ہیں تو میں سیدھا آپ میرے پیچھے آ جانا دلی پر۔ اوکے اوکے ٹھیک ہے سر، یہ میں کام مکمل کر کے آپ کے پیچھے آ جاؤں گا۔ اور میں آپ کو کچھ نقشہ دیتا ہوں یہاں پاکستان کے، وہاں وہاں جا کر بمب سے اڑا دینا، ٹھیک ہے؟ اور اڑاتے ہی سیدھا دلی آ جائیں۔ ہاں یہ نقشہ ہے کچھ، یہ بھی اسکول ہے، یہ اسکول کا رقبہ ہے صاحب، اور یہ کالج کے رقبے ہیں صاحب، اور یہ روڈ جاتا ہے ادھر سے بھی ادھر سے بھی، جہاں سے آپ کو ٹھیک لگے وہاں پر جا کے اڑا دینا۔ ٹھیک ہے، اوکے سر، اوکے سر، ٹھیک ہے۔ جو جو آپ کام دیے ہیں وہ اڑا کے ہی ہمیں پاکستان کا نام بدنام کرتے ہیں، یہاں بھی ان کو ہی آ گیا، ٹھیک ہے، سارا کچھ نہیں کرتا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اوکے۔ اور یہ آج ہونا چاہیے، جو جو کام دیے وہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور میرا کسی کو بھی نہیں بتاؤں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جا رہا ہوں۔ یہ جتنی بھی زمین ہے رقبہ ہے سب کو بیچ کر آ گئے چور۔ آدھی یہ کام ختم کر کے ہم آپ نے بوس کے پاس چلے۔ میری سنو بات، جو بوس نے میرے ذمہ لایا کام وہ میں نے کر دیا ہے، کالج بھی اڑا دیا ہے اور اسکول بھی اڑا دیا ہے، اس نقشے میں یہ پھول بھی آ رہا ہے کہ یہ اڑ جائے گا پھر سب ادھر شہر میں پانی پھیل جائے گا، ہمارا کام ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یہ میں نے تجھے بات سنی ہے۔ یہاں کے بہت غلطی کر دی، مرے گا پکا، مرے گا دیکھ، میرے بوس کی بات کی نا تو ادھر ہی چھوڑ دوں گا، بولا ہم نے سب دنگا پھلا دیا ہے، کتنا تم روک لو گے، جاؤ اتنی اکڑ ادھر دکھاتے ہو نا، جاؤ کتنا مجھے مار گیا، دیکھ میرا کیا کر کے آئے ہو، بول تیرا بوس کی طرح، مجھے نہیں پتا، جلدی بول، جلدی بتا کدھر ہے، مجھے نہیں پتا، جلدی بول، تجھے گولی مار دیں، مجھے نہیں پتا، کیا زندگی چاہتے ہو، جلدی بول، تیرا بوس کی طرح ہے، بتاتا ہوں بتاتا ہوں، مجھے نہ مارنا، کس جگہ اور کون سے ایریے میں جا رہا ہے وہ جا رہا ہے لال پہاڑی پہ، مجھے چھوڑ دو، مجھے نہیں چھوڑیں گے،
अब किसको कालिया कालिया बोलेगा? कालिया अब तेरा खेल खत्म, अफरा अब तेरी बारी है। इसका किस्सा खत्म, खेलने जाना पड़ेगा। मिशन एफ फोर भी कंप्लीट हो गया, अब मिशन एफ फाइव की बारी है। चलो उसके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई करनी पड़ेगी। अब इंडिया में जाके तुम ऐसा करो कि तुम भी तैयारी करो वहां जाने की, और हम दिल्ली जाएंगे उनके घर में घुस के उन्हें मारेंगे ताकि उनको पता चले कि पाकिस्तानियों से पंगा लिया है। और दूसरी बात यह है कि हम किसी भी हाल में ये मिशन कंप्लीट करेंगे, ठीक है, और लाजमी करेंगे। फखर तुम ऐसा करो कि तुम भी फॉर्म कर दो अपने अजीजों को। और तुम किसी दोस्त के बारे में बात कर रहे थे? जी, वो मेरा दोस्त दान आला है, उसे बताना लाजमी समझूंगा क्योंकि मैं उसे हर बात बताता हूँ, कहीं भी जाता हूँ उसे बता के जाता हूँ। हाँ, बात कर लो उससे, सुबह हम तकरीबन 9 बजे निकलेंगे यहाँ से। ठीक है। राजा, हमें ये आज रात बॉर्डर क्रॉस करके सुबान पर हमला करना है। वो बहुत बुजुर्ग लोग हैं, वो पीठ पीछे वार करते हैं, हम उनकी छाती पे वार करेंगे। हाँ, ये ना बिजली की तार है, अगर इनको छू गए ना हमारी मौत भी हो सकती है। राजा पहले तुम जाओ। पाकिस्तान क्या चीज है, उनके घर में घुस के बताएंगे। हाँ चलो इधर चलो। सर ये है दाल पहाड़ी, इस पे ही वो मिलेगा हमें चाहिए, हम ड्रेसिंग यहाँ चेंज कर लेते हैं। चलो चलो
लाल पारी के पास आए हैं, यही है। चलो चलो सारे भाई निकले हम। सर ये तो बहुत बड़ी पहाड़ी है, तो मैं रेस्ट भी आ जाऊँ, रेस्ट करते हैं। नौमी सर आज हम अपना मिशन कंप्लीट करके ही जाएंगे। हमारे पहले भी दो आदमी अफरा भाई ने ठोके हैं, अब जो ना अफरा भाई के कुत्ते की मौत मारे हमें चुकन्ना रहना पड़ेगा। तुम सुन रहे हो राजा? राजा यस सर। तुम सो रहे हो? तुमको पता नहीं हम दुश्मन मुल्क आए हैं और हमें चुकन्ना रहना पड़ेगा और अफरा को तलाश करके कुत्ते की मौत मारेंगे। चलो कब्रिस्तान बनेगा इधर। ये पहाड़ी तो बहुत बड़ी है, लगता है हमारा आसान रास्ता उधर से है। नहीं सर इधर से चलते हैं, इधर ये रास्ता बहुत अच्छा है, इधर से चलते हैं। सर ये ठीक कह रहा है, ये रास्ता हमारे लिए बेहतर होगा। चलो सर चलो आप। राजा तुम्हारा ध्यान किधर है? रल रहो, यहाँ कदम कदम पर खतरा है, रल रहो। सर अफरा को जिंदा पाकिस्तान लेके जाएंगे या इधर ही ठोक देंगे? नहीं इसका किस्सा यहीं खत्म करके जाएंगे। चलो सर मैं आ गया। चलो राजा चलो। हम पहुंच ही गए हैं अपनी मंजिल पर। हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तानी इतने कमजोर नहीं कि कोई काम अधूरा छोड़ जाए। आज उस अफरा भाई को यहां से मार के जाएंगे। चलो
राजा मुझे लगता है कि अफरा यहाँ से चला गया। नहीं सर, हमें एक बार ऊपर जाके चेक करना चाहिए। चलो बॉस, हम कल आगे पाकिस्तानी जासूस इंडिया में घुस गया है। अच्छा, तो वो यहाँ भी आ गया है मेरे पीछे। लगता है एसपी मुझे मार के ही चैन लेगा, और मुझे मेरे लिए अच्छा ये है कि मैं यहाँ से चला जाऊँ और आप नीचे जाकर चेक करो। हाँ सर, आपने ठीक कहा था, वो ये ठिकाना छोड़ के भाग गया है। अफरा, आप कहाँ तक भागोगे? अब तुम्हारी मौत हमारे हाथ में। और उन लोगों का पता चला तुमको? लाल पहाड़ी में तो मैं अपनी जान बचाकर यहाँ निकला, वो यहाँ भी आ रहे हैं। आनंद है उनको, देख लेंगे। जब भी वो यहाँ आए, मुझे पता तो है वो यहाँ जरूर आएंगे, लेकिन आते ही वो हमला कर देंगे। लेकिन तुम सबसे पहले डायरेक्ट गोली मार देना उनको। करण, पाकिस्तान में सीआईडी पुलिस ने मेरे 4 आदमी मार दिए थे और वो यहाँ आ रहे हैं। वो इंडिया में आ तो गए, लेकिन यहाँ से बच के नहीं जाएंगे। अब इनको मैं नहीं छोड़ूंगा। अफरा भाई से पंगा ले, बहुत गलत किया है ये। बिल्कुल भी नहीं जानूंगा तो ये काम। बहुत शौक है इनको इंडिया में आने का। वेलकम। लगता है तुम मेरी जान नहीं छोड़ोगे।
तुम आ तो गए हो लेकिन यहाँ से बच कर नहीं जाओगे। बहुत शौक है तुम्हें को आने का। इंडिया में आने का रास्ता है लेकिन यहाँ से बच कर जाने का रास्ता नहीं। मैं तुमको एक वार्निंग देता हूँ, यहाँ से बच कर चले जाओ नहीं तो यहाँ पर कफन भी नहीं मिलेगा तुमको। तुमने क्या सोचा, हम तुझे यहाँ से ही छोड़ देंगे? बेटा हम पाकिस्तानी, हम तेरे घर में घुस के तुझे मारेंगे। ए जुबैर खान, तुमने क्या सोचा था तुम यहाँ से बच कर निकल जाओगे? ये इंडिया है, पाकिस्तान नहीं। तुम में इतना दम नहीं कि तुम पाकिस्तानियों से पंगा ले सको। याद करो वो दिन जब तुम्हारी जंग की बात हुई थी पाकिस्तान से, तुम्हारे 50,000 फौजी ने छुट्टी की दरख्वास्त जमा करवा दी थी। तुम में इतनी बात नहीं कि तुम पाकिस्तान से टक्कर ले सको। बस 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 एसपी, तुम्हारी बहुत बकवास सुन ली मैंने, इसे आगे एक शब्द भी मत बोलना है, नहीं तो यही जिंदा कर दूंगा यही। बेटा ये पाकिस्तानी आर्मी है, हम मौत से नहीं, मौत हमसे डरती है, तू हमें क्या मारेगा? ए अपना भाई देख, हम तुम्हारे इंडिया आ गए हैं, तुमने क्या सोचा था तुम तक हम पहुंच नहीं पाएंगे? तुम्हें यहाँ जिंदा दफन करेंगे बेटा। कहा था ना मैंने तुम्हें सीआईडी वालों से पंगा महंगा पड़ेगा, अब तुम्हें हमसे कोई नहीं बचा सकता। चलो आज देखते हैं जिंदा कौन बचता है। ए तुम्हारी जुबान बहुत चलती है, तुम भी आज कफन बांध कर रहे हो। ए अफरा, तुम में इतना दम होता तुम यहाँ आते, देख तुम्हारे इंडिया में आ गए हैं। आज देख लेते हैं कौन किसको खत्म करता है। हमारे न्यू दिल्ली शहर में आकर मुझको ही खत्म करता है, इंडिया में आकर बदमाशी करते हो। कम ऑन, जाओ सामान के पीछे, तुम भी जाओ।
पर मुझको खत्म करने आए थे? अब देख तेरा जनाजा यहाँ पर निकाल दूँ मैं। एक और चांस देता हूँ मैं तुमको कामी। बेटा आज तेरा कब्रिस्तान इधर ही बनाएंगे, तेरे इंडिया में। मेरे पीछे मेरा बड़ा बॉस है। ये तुमसे काम कौन करवाता है? मुझसे ये मेरा काम करण बॉस करवाता है और मुझको पैसे देता है। कौन बॉस है वो? तो मैं इंडिया में रहता हूँ और पाकिस्तान जाकर ये कहता हूँ कि मैं पाकिस्तानी हूँ। वाह। और लेकिन यहाँ भी धमाका होता है, वो हम इंडिया वाले ही करवाते हैं, लेकिन नाम बदनाम पाकिस्तान का हो जाता है। ये सब करके तुम्हें क्या मिलता है? मुझको ये पैसे मिलते हैं। इसको कौन देता है? मेरी सरकार मोदी देती है। तुम मुसलमानों को बदनाम करते हो। मुझको ये सबक दिया जाता है कि मुसलमानों को बदनाम किया जाए। हे एसपी, इंडिया में आते वक्त तुमको डर नहीं लगा? मुसलमान मौत से नहीं डरते क्या? हम तो मौत से नहीं, मौत हमसे डरती है। एक बार छोड़ दो मुझको, मैं दोबारा ऐसा काम नहीं करूंगा। खान, क्या तुम ठीक हो? हाँ, उठाओ उठाओ इसे। हाँ सर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।